यार शर्जील क्यों नहीं खिंचदा? खलो जा भाई खलो जा। केबल नहीं हाड़ी पैर साढ़े इकट्ठा हो गया। अच्छा फड़ 1 मिनट केबल खिंच अपने हाल। हाँ की चक्कर किससे इकट्ठा हो गया? अरे चल खिंच 1 मिनट खलो जा। अल्लाह हुन मेरा प्यो भी मना नहीं करता। खिंच खिंच खलो जा केबल तो चलो। ये जी इसमें मसला मसाइल आते हैं, पैप दूरा हो जाता है। यार वीडियो दे विच तू नहीं बोलना। ठीक है मैं नहीं बोलता, तू आपे बोली। पता नहीं यार मैनू तो समझ नहीं आती की खिंचिया की खिंचन। जा यार उत्ते चढ़ो उत्ते सीढ़ी ला के उत्ते चढ़ो, केबल नू खिंचो अपने आले, फिर होनी है हुन केबल, उवें नहीं जो होनी। सीढ़ी लगाओ इधर हो कैसे भाई? किधर एपीएल लाई है ना हुन सीढ़ी। यार एपीएल नहीं लानी, वो जिथों अगे फैबर लियाए उत्थे ही भेजनी है, उत्थे ही चढ़ जा उत्ते। कल्ली फैबर खिंच अपने आले, कल्ली फाइबर खिंच खिंच खिंच। पिछा बस यार अपने आल तिने केबल खिंच के रख यार, की करदा है तू? खिंचा अपने हाल भाजी। नहीं